ला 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 ला। ओह, ये मेरा फ्रेंड है जो कि ग्राउंड करता है स्कूपर के साथ। अनफॉर्चुनेटली इसके सारे पार्ट्स टूट गए हैं और आज तो मैं इसके सारे पार्ट्स ले आया हूँ। तो चलिए मैं इसके पार्ट यहाँ छोड़ देता हूँ और आप लोग इनको सबको दोबारा से जोड़कर असेंबल करिए। मुझे मेरा दोस्त चाहिए। ओके, तो ये सारे इसके पार्ट्स हैं। अब इनको कैसे जोड़ेंगे? व्हील्स, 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 ये कैबिनेट। ओके, नाउ arm, another arm with pulley. ये क्या है? Light, headlight. Then scooper. Okay, ये मैं फिर से बन गया। Okay, पीप पीप। चलो काम पे लग जाते हैं। अरे कितना साफ सुथरा लग रहा है सब कुछ। वाह, क्या हरियाली है। ओप्स, यहाँ तो डिग करना पड़ेगा, इसको क्लीन करना पड़ेगा। आ जाओ मेरे दोस्त। ओके, एक और। ओके, ये लो, चलो, ये गो गो गो। ओके, चलो अब आगे चलते हैं। कितना सुहावना मौसम है। ओ, अरे यहाँ किसी और ने भी डिग के रखा है। चलो मेरे दोस्त आ जाओ। और चाहिए एक और बार। चलो जाओ, ये गो गो गो। साफ हो गया ये भी। चलो अब आगे बढ़ते हैं। कोई भी दिख रहा होगा तो मैं उसको क्लीन कर दूंगा। ओ, एक और डिग। चलो इसको भी सही कर देते हैं। आ जाओ मेरे दोस्त। शाबाश। एक और। ओके, ये लो, भर गया। ये गो गो गो। वाह, मैंने सब कुछ कर दिया। ओह माय गॉड, आई एम द स्टार विथ 3 stars। ओके।